दादी और बंदर दूर दूर से बर्फ को लाते हैं। फिर दादी और बंदर दोनों एक आइस हेलीकॉप्टर को बनाने लगते हैं। अब धीरे धीरे हेलीकॉप्टर बन जाता है और दादी और बंदर दोनों हेलीकॉप्टर में बैठ जाते हैं और शहर में जाने लगते हैं। फिर दादी अपने हेलीकॉप्टर में लोगों को बैठाती है और लोगों को शहर घुमाती है। फिर दादी शहर घुमाकर लोगों को हेलीकॉप्टर से नीचे उतार देती है। अब दादी और बंदर मजे से बर्गर खाते हैं, लेकिन तभी एक हरामी भालू आता है और हेलीकॉप्टर पर बॉम्ब को लगा देता है। फिर दादी बर्गर खाकर आती है और घर जाने लगती है। तभी अचानक से हेलीकॉप्टर में बॉम्ब फट जाता है और दादी मर जाती है और बंदर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।